आजा मीठे की मीठा पहले बता दो। आजा आजा मम्मी पास आजा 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 छोटे बेबी आजा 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 खाना दो भूख लगा है उसको। आजा। हाय मिठू। नहीं नहीं मिठू नहीं, मिठू नहीं, इसका तो कुछ और नाम रखेंगे आप लोग सब। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए इसका क्या नाम, अरे बेटा हम लोग गाँव में ना इसका क्या नाम रखा जाए, आप लोग सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाता था।